दोस्तों, प्यारे दोस्तों, मैं हरियल और ये मेरी पीलू। अबे हट। अबे कहाँ बीच में आ गया, हट जा। मैं हरियल और ये पीलू। दोस्तों, यहाँ तक वीडियो देखकर आ ही गए हो तो आपकी खिदमत में पेश है एक शेर। ये तो परिंदों की मासूमियत है साहेब, ये तो परिंदों की मासूमियत है साहेब, वरना दूसरों के घरों में आता जाता कौन है। अरे क्यों डिस्टर्ब कर रहे हो भाई, जाओ ना। ये अरे जाओ ना, सब्सक्राइब भी बोलना है मेरे भाई, आगे से हट जाओ भाइयों, सब्सक्राइब कर दो चैनल को। अरे भाई हट जाओ, इतनी भीड़ क्यों कर रखी है, हटो हटो हटो।